फ्यूल इंजेक्टर इंजन में से खोल के हमने बाहर निकाल लिए और इनकी कंडीशन आपके सामने है। वैसे लग रहा है कि पहले किसी ने इनको ओपन करके क्लीन करने की कोशिश की हुई है और उसी वजह से ये इंजेक्टर डैमेज हुए हैं। एक इंजेक्टर का तो रिंग ही नहीं है और दूसरे इंजेक्टर के ऊपर जहाँ पे इलेक्ट्रिक ग्रिप लगता है वो जगह उसकी टोटल डैमेज है और इंजेक्टर सब के सब ख़राब हो चुके हैं जो कि मैंने आपको दिखाए हैं। अस्सलामुअलैकुम, कैसे हैं सब लोग? खैरियत से हैं? ठीक ठाक हैं? आई होप सब ठीक ठाक और खैरियत से होंगे, सब मज़े में होंगे। तो जी आज का दिन स्टार्ट करते हैं अल्लाह का नाम लेके और आज की वीडियो आज का टॉपिक स्टार्ट करते हैं। तो आज का टॉपिक मेरा होने वाला जी होंडा सिविक का आर एस टर्बो 2016 मॉडल गाड़ी के ऊपर। और गाड़ी का हम क्या काम कर रहे हैं, गाड़ी मेरे पास आई है मिसिंग और चेक लाइट्स की प्रॉब्लम को लेके। कस्टमर कहने के हमने गाड़ी का कुछ टाइम पहले कहीं से इसका जनरल ट्यूनअप करवाया, उसके बाद गाड़ी की जो परफॉर्मेंस है वो काफ़ी ज़्यादा लो हो चुकी है और सम टाइम गाड़ी मिसिंग भी करती है और सम टाइम गाड़ी की चेक इंजन लाइट्स भी ऑन हो जाती हैं। तो गाड़ी मेरे पास आ चुकी है, उसको कम्प्लीटली अच्छे तरीके से डायग्नोज करके डिटेल आपको शेयर करते हैं। उससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब लाइक एंड शेयर ज़रूर कर लें, साथ साथ बेल आइकन दबा लें ताकि नेक्स्ट आने वाली वीडियो के ब्लॉग इससे जल्द आप तक पहुंचते रहें। तो बिना टाइम वेस्ट के चलते हैं गाड़ी के ऊपर, उसकी कंप्लीट डिटेल आपको स्टेप बाय स्टेप शेयर करते हैं। फाइनली हम आ चुके हैं गाड़ी के ऊपर और गाड़ी कौन सी है जी? होंडा सिविक आर एस टर्बो 2016 मॉडल गाड़ी है जो कि हमारे पास आई है फर्स्ट टाइम इलेक्ट्रिकल और मिसिंग की प्रॉब्लम को लेके। गाड़ी की माइलेज आप देख सकते हैं 1,65,000 किलोमीटर के अराउंड बोर्ड चली हुई है और कंप्यूटर लगाने के बाद गाड़ी को डायग्नोस करने वाला काम हमने स्टार्ट कर दिया है। लेकिन जब हमने कंप्यूटर लगा के गाड़ी को डायग्नोस करके देखा कि चेक इंजन लाइट्स क्यों आ रही हैं, तो गाड़ी का एक तो ईसीटी सेंसर फर्स्ट वाला जो है उसका एरर आ रहा था और साथ ही साथ गाड़ी जो इंजेक्टर की प्रॉब्लम बता रही है। लाइक जो है कभी कभार गाड़ी जो है फर्स्ट इंजेक्टर का प्रॉब्लम देती है और कभी कभार गाड़ी जो है वो थर्ड इंजेक्टर का एरर देती है। अब गाड़ी के जो इंजेक्टर्स हैं उनको चेक करेंगे ताकि हमें पता चले कि उनके अंदर क्या प्रॉब्लम है। कस्टमर बता रहे हैं कि गाड़ी जो है जब से मैंने इसका ट्यूनअप करवाया था कहीं आउट ऑफ मार्केट से, उसके बाद से गाड़ी मुझे तंग करना शुरू हो चुकी है। इसके सेंसर का जो मसला था वो तो हमने हल कर लिया है, किसी ने इसका ग्रिप चेंज किया हुआ था और उनकी जो वायर्स थी वो उल्टी लगी हुई थी, मतलब जो कि वायर लेफ़्ट लगती उसको राइट पे लगाया हुआ था और राइट वाली लेफ़्ट पे लगी हुई थी। अब इंजन को अच्छे से एयर से क्लीन किया, क्लीन करने के बाद फेंडर किट, सीएस किट हमने लगा दी है ताकि हम प्रॉपर गाड़ी को ओपन करके देखें कि बेसिक इसके अंदर प्रॉब्लम क्या है। अब इस गाड़ी का जो इंटेक है उसको ओपन करते हैं ताकि इंजेक्टर हम गाड़ी में से बाहर निकालें और उनको प्रॉपर अच्छे से चेक कर लें। अब इंजेक्टर ओपन करने के लिए इसका सबसे पहले इंटेक ओपन करेंगे, क्योंकि जब तक हम इसका इंटेक ओपन नहीं करेंगे तो इंजेक्टर इंजन में से बाहर नहीं निकलेंगे। तो इंटेक ओपन करके उसकी भी कंडीशन आपको दिखाएंगे और साथ ही साथ इसकी थ्रॉटल बॉडी की कंडीशन भी आपको दिखाएंगे और इसके जो इंजेक्टर्स हैं उनकी भी कंडीशन में आपको दिखा दूंगा। अब इंटेक खोलने वाला काम जो था वो हमने स्टार्ट कर दिया है। थ्रॉटल जो थी वो हमने ओपन कर ली है। थ्रॉटल की कंडीशन दोनों साइडों से मैं आपको दिखा दूंगा बिफोर एंड आफ्टर क्या कंडीशन। मेरे सब्सक्राइबर, मेरे फॉलोअर जितने भी लोग मुझे पसंद करते हैं उनको पता हो कि गाड़ी जब हमारे पास आई थी तो इसकी क्या कंडीशन थी और जब हमने गाड़ी कस्टमर को डिलीवर की है तो इसकी क्या कंडीशन है। अब देखें, हमें नहीं आइडिया कि उस बंदे ने क्या काम किया क्या नहीं किया, लेकिन गाड़ी हमारे पास जिस कंडीशन में आई हमने तो वो कंडीशन आप लोगों को दिखानी है। अब ये इसका इंटेक है और इंटेक की कंडीशन आप देख सकते हैं, इसमें बहुत ज़्यादा कार्बन है और बहुत ज़्यादा मट्टी है और जो कि मैंने आपको दिखा दी है। अब इंटेक तो हमने ओपन कर लिया है। इंटेक ओपन करने के बाद अब इसकी टोटल बॉडी की कंडीशन मैं आपको दिखाऊंगा, साथ ही साथ इसके जो इंजेक्टर्स हैं उसकी भी कंडीशन मैं आपको दिखाऊंगा। फिर इंजेक्टर जो हैं वो इंजन में से हम बाहर निकालेंगे, बाहर निकालने के बाद उनको प्रॉपर अच्छे तरीके से चेक करेंगे कि बेसिक उनके अंदर प्रॉब्लम क्या है, ताकि हम एग्जैक्ट उसको डायग्नोस करके कस्टमर को बताएं कि इसके अंदर मसला क्या है और कौन सा पार्ट हमें चेंज करना पड़ेगा। अब इंटेक तो हमने ओपन कर लिया है। इंटेक ओपन करने के बाद ये इसकी इंजेक्टर की फ्यूल रेल लगी हुई है, क्योंकि नए मॉडल जो भी टर्बो चार्ज इंजन है उसके जो इंजेक्टर्स हैं वो थोड़े मुख्तलिफ होते हैं। तो ये इसकी थ्रॉटल बॉडी की कंडीशन है, इसके अंदर भी बहुत ज़्यादा कार्बन है, इसको भी क्लीन करेंगे। साथ ही साथ इसके जो इंजेक्टर थे उनकी फ्यूल रेल हमने ओपन कर ली है। ये 4 नंबर का इंजेक्टर है। थर्ड नंबर के इंजेक्टर के ऊपर जहाँ ग्रिप लगता है वो जगह सारी की सारी डैमेज है और 2 नंबर और 3 नंबर जो है वो इंजेक्टर तो ठीक है, लेकिन इनके जो ग्रिप्स वगैरह हैं वो सारी चीज़ों को वेरीफाई करेंगे ताकि जो भी मसला है उसका फर्स्ट अटैम्प्ट पे हम ठीक करें और ठीक करके गाड़ी कस्टमर को डिलीवर करें। क्योंकि जो इंजेक्टर्स हैं इन गाड़ियों के ओपन करने के लिए बहुत बड़ा टाइम लगता है
और अच्छा खासा मतलब आपको चीज़ें ओपन करनी पड़ती हैं। तो इसीलिए फर्स्ट में ही हम गाड़ी को ओके करके कस्टमर को डिलीवर करेंगे। इंजेक्टर इंजन में से खोल के हमने बाहर निकाल ली और इनकी कंडीशन आप देख सकते हैं। फर्स्ट वाला जो इंजेक्टर है, इसका ऊपर वाला जो एरिया है प्लास्टिक वाला, वो डैमेज है, जो कि रिंग की अपर साइड होती है एक इंजेक्टर की, तो ये डैमेज है। और साथ ही साथ जो दूसरा इंजेक्टर है उसका पार्ट आप देख सकते हैं, ये वाला जो प्लास्टिक पार्ट है इसका बैक साइड का थर्ड इंजेक्टर का, ये भी इसका डैमेज है, जो कि मैंने आपको दिखाया था। और इसकी वजह से ही गाड़ी जो थी वो बार बार इस चीज़ का एरर देती थी। मतलब देखें, जब भी आप गाड़ी को वॉश कराएंगे उसमें पानी जाएगा, रस्ट लगेगी, तो रस्ट के बाद गाड़ी फिर इस तरह की कंडीशन करती है, बार बार गाड़ी एरर भी देती है। और इसके लोअर वाले जो भी प्लास्टिक की पैकिंग है, इसकी जो टेफ्लॉन का जो बुश लगा हुआ है वो भी काफ़ी ज़्यादा वीक हो चुका है। अब जो इंजेक्टर थे वो तो मैंने ओपन करके आपको दिखा दिए, इनकी क्या कंडीशन है। अब ये इंजेक्टर हम चेंज करेंगे, क्योंकि इन इंजेक्टर के ऊपर दोबारा से हम रिस्क नहीं ले सकते, क्योंकि एक इंजेक्टर के ऊपर तो टेफ्लॉन टेप लगी हुई है, उसका प्रॉपर रिंग भी नहीं है। मतलब ये है कि उसके ऊपर जुगाड़ लगा के कोई और रिंग लगाया हुआ है। मतलब ये एक दूसरी ज़बान में आपको बताऊं कि इसका जेन्युइन रिंग एक इंजेक्टर के ऊपर है ही नहीं है। अब आप खुद अंदाज़ा लगाएंगे, जिस बंदे ने पहले इस गाड़ी पे काम किया उसने किस लेवल का जुगाड़ इस गाड़ी पे किया होगा। फाइनली हमारे पास न्यू वाला इसकी पैकिंग आ चुकी है। ये पुरानी पैकिंग है जो कि इनटेक की बैक साइड पे लगती है। ये वैसे काफ़ी ज़्यादा डैमेज हो चुकी थी, इसके लॉक वगैरह डैमेज थे, तो कस्टमर ने हमें सारे के सारे पार्ट जो थे वो मार्केट से ला के दे दिए हैं। अब ये न्यू फोम कस्टमर लेके आए हैं, इसके लॉक वगैरह भी बिल्कुल ठीक हैं, इसके फोम की जो कंडीशन है वो भी ऑल गुड है, बिल्कुल लाइक ब्रांड न्यू। तो ये वाला हम वापस फिट कर देंगे, क्योंकि कस्टमर जो थे वो कहते हैं कि अगर नया पार्ट ऑर्डर करते हैं उसमें काफ़ी टाइम भी लगेगा, कॉस्टली भी होगा, तो मैं आपको पार्ट ला के देता हूँ, आप गाड़ी के अंदर इंस्टॉल कर दें। तो फोम के बाद ये वाला पैकिंग के बाद इंजेक्टर आ चुके हैं। इंजेक्टर भी फ्यूल रेल के साथ, लॉक्स के साथ, कंप्लीट इंजेक्टर फ्यूल रेल के साथ कस्टमर ने हमें ला के दे दिए हैं। इनकी कंडीशन तो माशाल्लाह बहुत अच्छी है, देखने में लाइक बिल्कुल ब्रांड न्यू लग रहे हैं। अब इनको एक दफ़ा फ्यूल रेल से बाहर निकाल के इनके रिंग वगैरह भी चेक कर लेंगे और सारी कंडीशन आप लोगों को दिखा भी देंगे। अब इसके जो बुश हैं वाइट कलर वाले, वो देख सकते हैं आप लाइक बिल्कुल वाइट कलर में है। जब इनका कलर ब्राउन होना शुरू हो जाएगा तो आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि इंजेक्टर की लाइफ क्या होगी और इंजेक्टर कितने चले होंगे। अगर ये वाइट है तो इसका मतलब है कि इंजेक्टर जो हैं वो लाइक बिल्कुल ब्रांड न्यू हैं, उनकी इतनी ज़्यादा लाइफ नहीं चली हुई। अब ये इंजेक्टर हमने गाड़ी के अंदर इंस्टॉल करने हैं। इंजेक्टर जो थे वो मैंने आपको दिखा दिए हैं। अब इनको फ्यूल रेल से बाहर निकाल के मैं आपको डिटेल में दिखा देता हूँ। इन बुशेस की मैं आपको बात कर रहा था कि इनका कलर बिल्कुल वाइट है, जबकि इसके जो पुराने इंजेक्टर हमने गाड़ी में से बाहर निकाले हैं उनकी कलर की भी मैं आपको कंडीशन दिखा देता हूँ, क्योंकि बहुत ज़्यादा जब इंजन के अंदर इंजेक्टर ओवर हीट होता है तो इसका जो कलर है वो चेंज होना शुरू हो जाता है, जो कि मैंने बिफ़ोर एंड आफ्टर पहले भी दिखाया और अभी भी मैं आपको दिखा देता हूँ, ताकि मेरे सब्सक्राइबर्स को बिल्कुल हर चीज़ का आइडिया हो। अब ये वाले इंजेक्टर का कलर आप चेक कर लें। न्यू वाले इंजेक्टर फ्यूल रेल से हमने बाहर निकाल लिए और इनकी कंडीशन ऑल गुड है, लाइक बिल्कुल ब्रांड न्यू कंडीशन के इंजेक्टर हैं। अब ये तो जब गाड़ी के अंदर लगेंगे तो फिर ही फाइनल कंडीशन इनकी पता चलेगी, लेकिन देखने में इंजेक्टर बिल्कुल ओके हैं, कोई भी इनके अंदर ऐसी प्रॉब्लम फील नहीं हो रही। अब इंजेक्टर को फ्यूल रेल के अंदर दोबारा से फिट करते हैं। फिट करने के बाद इनको प्रॉपर चेक करके फिर इंजन के अंदर इंस्टॉल करते हैं। इनको वैसे हम क्लीन नहीं करेंगे, ये ना हो हम क्लीन करें और बाद में कोई प्रॉब्लम आए तो फिर जिस बंदे से इन्होंने परचेज़ की हैं वो रिटर्न नहीं करेगा। लेकिन वैसे भी इनकी कंडीशन इतनी अच्छी है कि इनको साफ़ करने की ज़रूरत हमें फ़ील नहीं हो रही, कोई भी इनके ऊपर कार्बन वगैरह बिल्कुल भी नहीं है। अब इंजेक्टर जो हैं वो न्यू वाले इंस्टॉल करते हैं। इंस्टॉल करने के बाद फिर इसकी जो वायरिंग है उसको भी वेरीफाई करेंगे कि वायरिंग डैमेज तो नहीं है। देखिए, हमने गाड़ी अगर ओपन किया है, हमने ये वाला जुगाड़ नहीं करना कि इंजेक्टर लगा के गाड़ी कस्टमर को देनी है, बाद में कोई और प्रॉब्लम आएगी तो फिर उस मसले के लिए दोबारा गाड़ी ओपन करेंगे। जो भी मसले मसाइल हैं, चाहे वो इंजेक्टर के हैं, चाहे वो फ्यूल रेल के हैं, चाहे वो वायरिंग के हैं, सारे के सारे मसले हल करके ही हम गाड़ी कस्टमर को डिलीवर करेंगे। तो सारे इंजेक्टर हमारे फिट हो चुके हैं, फ्यूल रेल भी लग चुकी है, 4th नंबर, 3rd नंबर और 2 नंबर ये सारे लग चुके हैं। अब 1st नंबर के अंदर क्या प्रॉब्लम है, इसका जो ग्रिप है जो कि इंजेक्टर के ऊपर जाके लॉक होता है वो जगह इसका डैमेज है। ये आपके सामने है इसकी कंडीशन, ये जगह इसकी डैमेज है। जब ग्रिप ऊपर लॉक नहीं होगा तो जैसे इंजन वाइब्रेट करेगा तो ग्रिप लूज़ होगा, तो बार बार गाड़ी एरर देगी। तो इस ग्रिप को जो है वो भी हम चेंज करेंगे। वो कैसे करेंगे वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ।
अभी जो ग्रिप्स है वो हमने चेंज कर दिया है, ये न्यू ग्रिप हमने इंस्टॉल किया है। ये वाला इसका पुराना ग्रिप था जो कि डैमेज था। प्रॉपर हमने जेन्युइन तरीके से काम किया है और प्रॉपर जेन्युइन तरीके से हमने ग्रिप फिट कर दिया है। आप ग्रिप लगाते हैं, ग्रिप लगाने के बाद गाड़ी का जो इनटेक वगैरह है उसकी फिटिंग वाला काम स्टार्ट करते हैं। तो ग्रिप हमारा लग चुका है, प्रॉपर हमने इसके ऊपर टेपिंग भी कर दी है, इंजेक्टर हमारे लग चुके हैं, फ्यूल भी लग चुकी है, थ्रॉटल बॉडी जो थी उसको भी हमने प्रॉपर अच्छे से क्लीन कर दिया है। अब ये सारे काम हमने कर लिए हैं। अब गाड़ी का जो इनटेक है उसकी फ़िटिंग करते हैं। इनटेक की फ़िटिंग करने के बाद गाड़ी को स्टार्ट करके फ़ाइनल कंडीशन आपको दिखा देते हैं। तो फाइनली गाड़ी का सारा काम जितना भी था हमने कंप्लीट किया है। कंप्लीट करने के बाद गाड़ी को करते हैं स्टार्ट। गाड़ी को स्टार्ट करके इंजन का साउंड वगैरह भी आपको सुना देंगे। देखें जब गाड़ी हमारे पास आई थी तो उसकी क्या कंडीशन थी, उसके क्या हालात थे, वो भी मैंने आपको दिखाए हैं बिफ़ोर एंड आफ्टर। अभी इंजन को हमने स्टार्ट कर लिया है। गाड़ी का जो इंजन है वो बिल्कुल साउंडलेस है, किसी भी किस्म का कोई भी मिसिंग नहीं है, कोई भी प्रॉब्लम वगैरह नहीं है और गाड़ी की स्टार्टिंग भी बिल्कुल 100% ओके हो चुकी है। अब गाड़ी के अंदर बैठते हैं। गाड़ी को हमने स्टार्ट तो कर लिया है लेकिन दोबारा बंद करते हैं। बंद करने के बाद दोबारा स्टार्ट करते हैं। गाड़ी को करते हैं बंद। गाड़ी हमारी बंद हो चुकी है। अब दोबारा स्टार्ट करते हैं। तो जैसे हमने गाड़ी को दोबारा स्टार्ट किया तो बिल्कुल ब्रांड न्यू कंडीशन में जैसे हाफ सेल्फ स्टार्ट होती है वैसे गाड़ी है। अब चेक इंजन लाइट्स हमारी आ रही हैं, इनको हम कंप्यूटर लगा के रीसेट करेंगे। कंप्यूटर करने के बाद गाड़ी को टेस्ट करके फिर कस्टमर को डिलीवर कर देंगे। तो काइंडली चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब, लाइक एंड शेयर ज़रूर कर लें। थैंक यू।